अस्सलाम वालेकुम बच्चों, 8वीं जमात में एक नई नज़म पढ़ने जा रहे हैं। हमारी नज़म का नाम है नज़म नंबर 8 नगमा वतन, जिसके शायर एजाज सिद्दीकी। तो अगर इस चैनल पे आप नए हो तो मेरे चैनल को ज़रूर शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। सबसे पहले हम पहली बात पढ़ेंगे। पहली बात, हमें अपने वालिदैन रिश्तेदारों से बहुत मोहब्बत होती है। इस तरह हमें अपने वतन से भी लगाव होता है। जैसे बच्चे हम अपने घर में रहते हैं, हमारे अम्मी अब्बू होते हैं, हमारे भाई बहन होते हैं, हमारे दादा दादी, हमारे घर के सारे रिश्तेदार होते हैं, दादा चाचा चाची खाला खालू, जितने भी हमारे रिश्तेदार रहते हैं, हमारे घर वालों हमारे रिश्तेदारों से काफ़ी मोहब्बत होती है। और इस तरह हमें अपने वतन से भी मोहब्बत होती है। आम बात है कि हमारे महबूब चीज़ से ताल्लुक़ रखने वाली हर चीज़ हमें खूबसूरत नज़र आती है। ये बाकी अगर हमें चाहे हमारा कोई खिलौना या कोई किताब हो या कोई भी चीज़ हो जिसे जो हमें पसंद अच्छी खूबसूरत लगती है, हमें उन चीज़ों से हमें मोहब्बत हो जाती है। वतन की मोहब्बत का भी यही हाल है। ज़ेल की नज़र में शायर ने अपने वतन से मोहब्बत का इजहार करते हुए इसके मनाजिर मकामात को खूबसूरत अंदाज में पेश किया कि जैसे शायर एजाज सिद्दीकी इस नज़म में वतन की खूबसूरत तारीफ बयान करना चाहते हैं। उन्होंने इस नज़म को बड़े खूबसूरत अंदाज में बयान किया है। तो सबसे पहले हम उनका तारुफ पढ़ेंगे। जान पहचान। एजाज सिद्दीकी 1913 में आगरा में पैदा हुए। वो मशहूर शायर इमाम अकबर आबादी के फर्जंद थे। अपने वालिद के रिसाले शायर की उन्होंने अपने आखिर उम्र तक इबादत की। उन्हें उर्दू, अरबी, फ़ारसी, अंग्रेज़ी ज़बानों पर कुदरत हासिल थी। जैसे वो आगरा में पैदा हुए और वो अपने हमारे जो शायर है इमाम अकबर आबादी के बेटे थे, और उन्होंने किताबें लिखी, गज़लें लिखना शुरू कर दी, नज़में, कहानियाँ। उर्दू उर्दू, अरबी, फ़ारसी ज़बान, अंग्रेज़ी ज़बान दो इन ज़बानों पे उन्हें कुदरत हासिल थी। एजाज सिद्दीकी ने 9 उम्र से शोरगी की इब्तिदा की। जैसे 9 साल की थी उन्होंने शायरी लिखना शुरू कर दी। उनके शायरी मजमूए ख्वाबों के मसीहा कर अब खुद कलामी शायर चुकी। जैसे उनकी किताबें शाया हो चुकी थी। ख्वाबों के मसीहा कर खुद कलामी शाया हो चुकी। 9 फरवरी 1978 में, मतलब 9 फरवरी 1970 को मुंबई में उनका इंतकाल हो गया। जैसे वो हिंदुस्तान से ताल्लुक़ रखते थे, आगरा में पैदा हुए और मुंबई में उनका इंतकाल हो गया। तो आइए हम अपनी नज़म की शुरुआत करते हैं। ए वतन मेरे वतन, कुर्बान तुझ पे जान वतन, खिलखिलाती न तेरी नदियाँ कि गुनगुनाते आबशार, लहलाते खेत तेरे निखत आगे आगे लाला लाला जार। जैसे बच्चों हम हिंदुस्तान में उससे ताल्लुक़ रखते हैं। यहाँ पे हर मज़हब के मानने वाले को लोग रहते हैं, हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई, जैन, बुद्धिज़्म। लेकिन हमें आपस में आपस में मिलजुल कर रहना है, भाईचारगी दिखानी है, हमें लड़ना झगड़ना नहीं है मज़हब को लेके, जात पात को लेके। हमारा हिंदुस्तान बहुत ही खूबसूरत है। यहाँ के हर मज़हब के मानने के लोग रहते हैं, हिंदू, मुस्लिम, क्रिश्चियन, ईसाई, बुद्धिज़्म, जैन, हिंदू, तरह तरह के लोग तरह तरह के मज़हब के मानने वाले लोग रहते हैं। लेकिन यहाँ की जो खूबसूरती है बहुत ही अच्छी है। जैसे यहाँ पे हम खिलखिलाती नदियाँ को देख सकते हैं, गुनगुनाते आबशार को देख सकते हैं, हमारे जो खेत हैं, जैसे यहाँ की फसलें बहुत खूब, यहाँ के जो चावल गेहूँ है, फसलें बड़ी तेज़ी से होती है। आसमां की रिफ़तों को छूने वाले को कौसार मस्त, आसमां की रिफ़तों को छूने वाले कौसार मस्त और रक्सा ये घटाए या सावन की फव्वार। जैसे आसमां को रफ्तों को छूने वाले कौसार, जैसे आसमां की रफ्तों को छूने वाले, जैसे यहाँ के जो आसमां की रफ्तों छू मस्त रक्सा वो घटाए या सावन की फुलवार। जैसे यहाँ के जो फूल पौधे हैं, यहाँ की जो घटाएं हैं, यहाँ की जो हवाएं बहुत ही खूबसूरत है। हर तरफ एक कैफी मस्ती, हर तरफ रंगे खमार, गुंचे गुंचे पर जवानी, पत्ते पत्ते पर निखार। मतलब यहाँ की जो खूबसूरती है, रंगे खमार है, यहाँ के जो गुंचे हैं, पत्ते पे निखार है, यहाँ पे जो पेड़ पौधों की खूबसूरत है, फूलों की खूबसूरती है, वो बहुत ही बड़ी निराली है। मोतियों को अपने दामन में सजाए सब्जा जार, खुशबू को अपने आंचल में लिए सुबह बहार। जैसे जब हमारी सुबह का आगाज़ होता है तो हमारी जो चिड़िए की जो खिलखिलाने की आवाज़ आती है, उनकी जो आवाज़ें आती है, और उन जो बगीचों में से हमारे फूलों की रंग बिरंगे फूलों की खुशबू आती है, वो बड़ी प्यारी लगती है। सरों से सरो सुंबल के नज़ारे, चनारों की कतार, ये बसाते लाला गल, ये हवाएं खुशगवार। मतलब हमारे जो हिंदुस्तान में उनकी खूबसूरती, यहाँ पे तरह तरह के पौधे, तरह तरह के पेड़ है, तरह तरह की हरियाली है, यहाँ पे बाग बगीचे हैं, यहाँ पे यहाँ की जो घटाएं हैं, हवाएं हैं, यहाँ पे जो पहाड़ है, समंदर है, नदियाँ हैं, बड़ी बड़ी खूबसूरत है। तेरी अर्ज़ हुस्न पर फितरत के लाखों शाहकार, ज़र्रे ज़र्रे से तेरे कैफ़े अज़ले है जलवा बार। मतलब हमारे हिंदुस्तान मुल्क पे हमें
बहुत बड़ी बड़ी खूबसूरत चीज़ों को देखने को मिलेगी, पेड़ पौधे, बगीचे, पहाड़, नदी, समंदर। यहाँ की जो खूबसूरती बड़ी प्यारी है। मेरे सीने में रहे ये हर वक्त तेरी लगन, ए वतन मेरी वतन, कुर्बान तुझ पे जानो वतन। मतलब हमारी जो वतन की खूबसूरती है इतनी है, इतनी प्यारी, इतनी निराली है कि हमें ऐसा लगता है कि हमारा जो वतन है ऐसे ही खुशाबाद रहे, हमेशा खुशहाल रहे, हमेशा हरा भरा, ऐसी खूबसूरत खिलखिलाता हुआ मुस्कुराता हुआ नज़र आए। इसकी जो खुशबू है हमारी धरती की, कभी कभी ख़त्म ना हो। कि मतलब हमें अपनी वतन में किसी भी ज़रा भी किसी भी मुसीबत परेशानी की हमें आँच नहीं आने देना है। हमें अपने वतन के, अगर हमारे वतन पे कोई जुल्म सितम हो, कोई परेशानी आए, तो हम अपनी जान भी देने के लिए कुर्बान हैं। तेरी मिट्टी से हवा रूहानियत का इर्तिका, तू कि एक तहजीब का सदियों से गहवारा रहा। जैसे यहाँ की जो मिट्टी बड़ी रूहानी है, ताकत है कि यहाँ पे जो फसलें बड़ी तेज़ी से होती है, बट काफ़ी मिकदार में होती है। चावल, गेहूँ, जो सब्जियाँ हैं, फल पौधे हैं, फल है, सब्जियाँ हैं, और यहाँ पे जो खेती बाड़ी का खेती, जो यहाँ पे फसलें बड़ी मिकदार में ज़्यादा तादाद में उगती है। दिल कुशा तेरी हवा, तेरे मनाजी जानफरा, मुख्तलिफ रंगों में भी एक रंग है तेरी अदा। मुख्तलिफ रंगों में भी है एक एक रंग तेरी अदा। मतलब यहाँ पे ये जो मनाजिर है, यहाँ की जो खूबसूरती है, यहाँ पे मुख्तलिफ रंग के हैं। यहाँ पे मुख्तलिफ रंग अब आपने देखे होंगे, मुख्तलिफ रंग के फूल देखे होंगे, चिड़िया देखी होंगी, तितली देखी होंगी। आँख तेरी दौलत दिल, खाक तेरी कीमिया, तुझसे अफजल तेरी नहीं कोई शय तेरी सिवा। जैसे आपने देखा होगा, आँख तेरी दौलत दिल, जैसे यहाँ की आग होगी, देखी होगी आप, यहाँ के आपने यहाँ का पूरा नज़ारा देखा होगा, वो बड़ा दिलकश गवार है। ओ रग रूपे वो रग वो पे किया न जिस पे दर्द हो तेरा बसा, जिसका हासिल है तो ज़िंदगी का मदा। मतलब यहाँ की खूबसूरती बड़ी प्यारी है। तेरा परचम अजमत अफलाक को छूता हुआ, तेरे दे अमन आलम के लिए है रहनुमा। जैसे यहाँ की जो पहाड़ है, यहाँ पे जो कुदरती मनाजिर है, नदी है, जो झरने हैं, और जो फूल पौधे हैं, और यहाँ की जो तितलियाँ हैं, चिड़िया है, जानवर है, बड़े खूबसूरत है। तेज़ हो गाम और तेज़ रूह है आज तेरा काफिला, एक दिन ये पा ही लेगा अपनी मंजिल का पता। मतलब यहाँ की जो खूबसूरती बड़ी बड़ी प्यारी है। तेरे दीवानों का कब होगा ना अब दीवाना पर, अरे वतन मेरे वतन कुर्बान तुझ पे जानो वतन। कहता यहाँ की जो खूबसूरती इतनी प्यारी कि हमें अपने वतन से इतनी मोहब्बत है, अपने वतन पे कोई भी जुल्म ज़्यादती हम सह नहीं सकते। हम अपने वतन की मोहब्बत के खातिर अपनी जान भी कुर्बान कर सकते हैं। तो शायद ने हमारे वतन की, हिंदुस्तान मुल्क की बड़ी तारीफ़ी की है। आइए हम खुलासा कलाम पढ़ेंगे। शायर वतन की मोहब्बत में सरकशां होकर कहता है कि मेरे प्यारे वतन तुझ पे मेरी जान कुर्बान करता हूँ। मतलब हमारा जो हिंदुस्तान मुल्क इतना खूबसूरत है, इसके लिए हमारी जान भी हम कुर्बान करने को तैयार है। तेरी नदियाँ खिलखिलाती, आबशार गुनगुनाते, खेत खिलखिलाते, फसलें महकती है। मतलब तेरी नदियाँ खिलखिलाती, आबशार गुनगुनाते, खेत खिलखिलाते, फसलें महकती है। तेरे पहाड़ आसमान को छूते, घटाएं हवा में उड़ती। मतलब तेरे जो पहाड़ हैं इतने ऊंचे ऊंचे हुए कि वो आसमान को छूते, घटाएं हवाओं में उड़ते फिरती रहती है। सावन में फुलवारी फटती है, कलियाँ खिल जाती है। जैसे सावन का मौसम आता है तो फुलवारी पड़ती, खिलियाँ खिल जाती है, पत्ते निखर जाते हैं। इस आलम में हर तरफ खुशी का समा होता है। मतलब जो कुदरती मज़ारिस बड़ा खूबसूरत नज़र आता है। सब्ज़े पर शबनम के मोती चमकते हैं। मतलब सब्ज़े पे शबनम के मोती चमकते, जैसे मोती। बाहर के मौसम में हवाएं खुशबू लिए उड़ती फिरती है। बाहर के मौसम में हवाएं खुशबू लिए, मतलब खुद की खुशबुआँ तेज़ी से महकती है। सर सुम्बा के नज़ारे चिनारों की कतारें खूबसूरत मंजर बनाती है। चमन में लालो गुल की बसात बुझ जाती है। मतलब बाहर का जो मौसम रहता है, कुदरती मनाजिर, पेड़ पौधे और जो फूल पत्तियाँ काफ़ी खूबसूरत नज़र आती है। हवाएं खुशगवार हो जाती है। तेरे हसीन ज़मीन में फितरत के लाखों शाहकार बिखाए होते हैं। मतलब इनकी जो खूबसूरती बड़ी प्यारी नज़र आती है। मैं चाहता है कि मेरा दिल हमेशा तेरी मोहब्बत से भरा रहे। मतलब शायर क्या कहना चाहता है कि मैं चाहता हूँ कि इस वतन की खूबसूरती के दिल के ऐसा देख कर ऐसा लगता है कि मैं हमेशा ऐसी मोहब्बत करता रहूँ। यही वो सरजमीन है जहाँ रूहानियत की तरक्की हुई है। मतलब यही हिंदुस्तान की वो सरजमीन है जहाँ पे रूहानियत की तरक्की हुई। हिंदुस्तान सदियों से तहजीब का गवारा है। यहाँ कसरत से वहदत का रंग मिलता है। मतलब यहाँ के हर तरह के अलग अलग मजहबों, ज़बानों, तहजीबों के बावजूद सब एक है। मतलब यहाँ पे भले अलग अलग मज़हब के मानने वाले रहते हैं, जैसे हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई, जैन, बुद्धिज़्म, और उनकी ज़बान है, उनकी जो
ज़बान अलग अलग ज़बानों में बात करते हैं, उनका तहज़ीब अलग है, लेकिन के बावजूद भी हम सब एक हैं। तेरे हम सब हिंदुस्तान के ही कहलाते हैं। तेरे खाक हमारे लिए सोना है, मतलब तेरी जो खाक है हमारे लिए वतन दुनिया की हर चीज़ से ज़्यादा कीमती है। मतलब तेरी मिट्टी में जो कशिश है कि वो जो कभी ख़त्म नहीं होने वाली है। और ये हमारे लिए जो वतन दुनिया की हर मतलब हमारा जो वतन है दुनिया की हर चीज़ से कीमती है। जिस दिल में तेरी मोहब्बत नहीं वो दिल नहीं, मतलब जिस दिल में तेरी मोहब्बत थी वो हमारा परचम आसमान की बुलंदियों को छूता है। मतलब जो हमारा तिरंगा है आसमान की बुलंदियों को छूता है। हमने दुनिया को अमन की राह दिखाई, हमने दुनिया को अमन की राह दिखाई। हमारा मुल्क तरक्की की राह पे चल रहा है, आज हमारा मुल्क तरक्की की राह पे चल रहा है। वतन से हमारी मोहब्बत कभी कम ना होगी। वतन से हमारी मोहब्बत कभी कम ना होगी। मतलब वतन से हमारी मोहब्बत कभी कम ना होगी। इसलिए हम अपने अजीज़ वतन पर दिलो जान से फिदा है। मतलब हमारी जो वतन है, वतन से हमारी कभी मोहब्बत कम ना होगी। इसलिए हमने अजीज़ वतन पर दिलो जान से फिदा है कि हमारा वतन वाकई बहुत खूबसूरत है। हमें अपने हिंदुस्तानी मुल्क पे काफ़ी फ़ख्र है। आइए इस नज़म की जरा मायने देखते। दिक्कतें आगे खुशबू से भरा हुआ लाला जार वो जगह जहाँ लाल के फूल खिले हुए, सरो संबल एक ऊंचा दरख्त खुशबूदार बेल, चनार एक ऊंचा दरख्त बिस्ता, लाल गुल फूलों की चादर, कैफी अजले हमेशा तारी रहने वाला नशा, जादे जादे की जमा रास्ते। तो आज आपने देखा कि चाय ने एजाज सिद्दीकी ने नगमे वतन को बड़ी खूबसूरत अंदाज में बयान किया है, हिंदुस्तानी मुल्क की तारीफ की है। तो आइए इस नज़म को एक बार वापस से दोहराएंगे। ए मेरे वतन कुर्बान तुझ पे जानू, खिलखिलाती तेरी नदियाँ गुनगुनाते आबशार, लहलाते खेत तेरे निगाह आंखें व लाल चार, आसमां की रुफ्तों को छूने वाले मौजा मस्त रक्साई घटा, ये सावन की फवार हर तर या हर तरफ एक कैफ और मस्ती, हर तरफ रंग खमार, गुंजे गुंजे पर जवानी, पत्ते पत्ते पर निगाह, मोतियों को अपने दामन में सजाए सब्जा, खुशबू को कुछ अपने आंचल में लिए सुबह, सरो संभल के नजारे चुनाचों की कतार, ये बसाते लालो गुल ये हवाएं खुशगवार, तेरी अर्ज़ हुस्न फितरत की लाहो को शौका, सर से तेरी कैफ मेरे सीने में रहे हर वक्त तेरी लगन, ए वतन मेरे वतन कुर्बान तुझ पे जाने वतन, तेरी मिट्टी से हवा रुनियत करतिका इर्तिका, तेरी तू के हजब एक तहजीब का सदियों से गवार है, दिल कुशा तेरी हवा मुख्तलिफ रंगों में भी यक रंग है तेरी हाक तेरी दौलत दिल खाक तेरी खिदमत तुझसे अफजल तेरी नहीं कोई शे तेरे सिवा, वो रब पे क्या ना जिसमें दर्द हो तेरा बस अजीज का हसरत हो जिंदगी, तेरे परश मजबत अफलाक को छूता हुआ तेरे ज़्यादा जमन मन आलम के लिए रहता हो, तेजी है आज तेरा काफिला एक दिन में ये ले गया अपने मंजिल का, तेरे दीवानों का कम होगा ना अब दीवानापन, ए वतन मेरी वतन कुर्बान पे जानो वतन। तो बच्चों आपको मेरी नज़म पसंद आई होगी, शुक्रिया।